साउंड इफेक्ट वीडियो में कितना इंपॉर्टेंट है ये तो आप सब जानते हैं, पर नॉन कॉपीराइट साउंड इफेक्ट ले कहाँ से, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ नॉन कॉपीराइट साउंड इफेक्ट आप कहाँ से ले सकते हैं और अपनी वीडियो में कहाँ से यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाली वीडियोज़ आप मिस ना कर। पहले अपने फ़ोन में गूगल ओपन कर लेना, फिर उसमें सर्च करना पिक्साबे साउंड इफेक्ट। सबसे पहली वाली लिंक पर क्लिक कर लेना, फिर ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर इधर सर्च बार में आपको जैसा भी साउंड इफेक्ट चाहिए इधर सर्च करके आप देख सकते हो। इधर हर टाइप के साउंड इफेक्ट अवेलेबल हैं और आप डाउनलोड भी कर सकते हो और अपनी वीडियो में फ्रीली इस्तेमाल कर सकते हो।